दोस्तों ये जेट प्लांट की बोनसाई है। देखिए बारिश के मौसम में ये कैसी हरी भरी हो गई है। दोस्तों ये हरी भरी तो हो गई है, लेकिन इसको घना करने के लिए जो इसकी ये शाखाएं जो नई नई निकली हुई हैं, बड़ी हुई हैं, इनको हम इस तरीके से कट कर देंगे और शेप भी दे देंगे पैड का। और पैड का शेप देने के साथ साथ दोस्तों ये जब हम काट देंगे तो ये एक ट्रिक है इसकी पौधे की कि अगर आप इसकी टिप को काटते रहेंगे तो ये घना होता चला जाएगा, बुझी होता चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप बारिश के मौसम में अपने पौधे को घना कर सकते हैं। और साथ में दोस्तों जब ये आप इन शाखाओं को काट दोगे तो दोस्तों ये जो है, जो इसका तना है, ये बहुत मोटा हो जाएगा और इस तरीके से आपकी बोनसाई बहुत अच्छी लगने लगेगी।